तो फाइनली हमारा लड्डू फ्रेश हो चुका है और अभी मुझे शांति मिली और मैंने कपड़े भी चेंज कर लिए। ये वाली ड्रेस मुझे अच्छी लग रही है और लक्ष्य भी बोल रहा है मम्मा ये अच्छी लग रही है। आगे आपको फुल लुक देखने के लिए मिल जाएगा और वैसे बैग से तो आप देख ही सकते हो। अब चोटी में चेंज नहीं कर रही। अब कुछ लोग बोलेंगे गाँव जैसा मतलब वो बना लिया हो लिया चोटी हो के, बट मुझे पता नहीं क्यों बहुत अच्छा लग रहा है ये चोटी होने के बाद, है ना। और मैं ना मेरे बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो गए थे इतनी नीचे से, बट कोई बात नहीं है। चलो चलते हैं, अभी हम चेकआउट करेंगे और उसके बाद चलो लड्डू को सैंडल पहना के चलो निकलते हैं यहाँ से। तो इनका कलर हो गया है एकदम डाउन और मैं इनसे पूछ रही थी जब नहा के आई थी ना, मतलब मैंने कपड़े पहने थे रेडी हुई कि मैं कैसी लग रही हूँ। इन्होंने बोला तुम्हारा तो मुझे पता नहीं पर मेरी बैंड बज चुकी है। मैंने बोला हाँ, क्योंकि अभी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कर रहे हैं। देखो ऑफिस के साथ साथ बहुत सारी चीज़ें देखनी होती हैं, तो इनको कहीं जाना भी होता है भरी दोपहरी में, तो बैंड बज चुकी है। और वो सारी चीज़ें अभी हम लोग आप लोगों के साथ शेयर नहीं करेंगे, जब समय आएगा तो शेयर करेंगे। तो इस वजह से कोई बात नहीं है, सब्र का फल मीठा होता है। जो आप मेहनत कर रहे हो उसका फल ज़रूर मिलेगा और मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि इनकी हालत ऐसी क्यों हुई पड़ी है। चलो बेटा सैंडल पहन लो। लड्डू चलो बेटा, इतना शैतान हो गया। लड्डू को सब बोलते हैं सीधा सीधा जाओ। चलो बाय बाय लड्डू, हम जा रहे हैं। चलो चलो हम जा रहे हैं, चलो बाय। चलो चलो सब चले, सब चलो। कांच में देख रहा है खुद को, क्या हो रहा है। चलिए ये वाले कपड़े अच्छे लग रहे हैं। मम्मा की पसंद है तो अच्छे क्यों नहीं लगेंगे। चलो लड्डू। हेलो, और ये शैतानी करने में लगा हुआ है। हेलो लड्डू, ये बाय कर रहा है। इसके अलग ही नखरे, एटीट्यूड, किसी से बोल भी नहीं रहा ये। देखो देखो क्या नखरे हैं। अब तो चश्मा निकाल लो, चश्मा निकाल लो। ऐसे कहाँ तो बोलने के बाद भी हीरो। और ओहो लड्डू क्या है ये, क्या हो रहा है ये। लड्डू बैठो यहाँ, चलो बैठो यहाँ। क्या है लड्डू, क्या डोसा। चलो ये शैतान लड़के क्या कर रहे हो ये शैतान लड़के ये शैतान लड़का। राम राम बोल दो, चलो सबसे राम राम बोलो। अच्छी लग रही है। देख रहे हो तुम इसकी नाटक, देख रहे हो। हेलो नाटक देख रहे हो इसके नाटक। क्या कर रहे हो ये। सॉरी बोलो, सॉरी बोलो, सॉरी मम्मा को सॉरी बोलो, सॉरी बोलो, सॉरी बोलो, सॉरी बोलो। तो निकलने से पहले हम आ गए हैं रेस्टोरेंट खाना खाने के लिए। तो यहाँ पे हमने ग्रेवी वाली मंचूरियन एंड डोसा ऑर्डर कर दिया है। उसके बाद करेंगे खाना। वैसे तो मेरा इनसे ही पेट फुल हो गया था, बट ये बोल रहे थे ट्रेन में खाना अच्छा नहीं मिलता, तो जितना भी खाना यहीं खा के जाना। लाओ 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 लाओ। बहुत शैतानी कर रहा है ये लड़का। लड्डू भैया को बोलो चुप, भैया को बोलो चुप, बोल दो चुप, बोल दो भैया को चुप, बोल दो चुप, बोल दो भैया को। ये लो रुको, मैं पिलाऊंगी, पी के देखो। ये लो ये लो। तो बच्चों को कुछ खाना नहीं होता, लेकिन उनको अपने हाथ में सारी चीज़ें चाहिए। तो इन्होंने मेरे लिए लस्सी ऑर्डर करी थी और लक्ष्य ने अपने लिए चॉकलेट शेक। अब भैया लड्डू कैसे पीछे हट सकता है। चलो चलो क्या चाहिए, क्या चाहिए, ये चाहिए। बच्चे भी कैसे जाते, क्या चाहिए इनमें से, क्या चाहिए। चलो अब फ्रूटी थी वो, कागज वाली थी, पिचक जाती इसलिए। क्या मिल गया लड्डू, काम नहीं आएगा पानी के लिए। क्या
क्या? फेंटा। चलो बैठो ऊपर, चलो ऊपर। देखो अभी कितना हैप्पी हो गया है। क्या चाहिए बेबी? क्या चाहिए? गिलास? ये कह रहा है इसको गिलास में निकाल दो। क्या चाहिए लड्डू? निकाल कर दे दो, निकाल के थोड़ी सी। ज्यादा हो गई? बहुत शैतानी करता है ये। हम सोच रहे थे कि कम करता है, ये कम नहीं करता ये। लड्डू लड्डू फाइनली बच्चे की जिद के सामने पापा हारते हुए, पापा हारते हुए। कर लो इसमें, करो। हाँ बेबी आप कर लो, कर लो आप, कर लो आप, कर लो आप, कर लो। क्या हुआ? तो हमारा पेट हो चुका है फुल और इन्होंने खाना भी ऑर्डर कर दिया है मेरे मना करने के बाद भी। और बच्चों की जिद के आगे ना माँ बाप को हारना पड़ता है, जैसे कि हम हार चुके हैं। बगल वाले भैया की टेबल पे फैंटा रखी थी तो इसको भी चाहिए थी, तो हमने दिला तो दी लेकिन इसको थोड़ी ही दी हमने। उसके बाद हमने लक्ष्य को दे दी थी, वो लक्ष्य ने पी ली थी। कैसा है लड्डू? अच्छा है? इतनी खुशी मेरे को कभी नहीं मिली। कैसा लड्डू? अरे कितनी बार पूछूंगा, खाना पाया भी नहीं। हाँ गिलास खिसकाता जा रहा है। गिलास गिलास अब उसे छुपा दो। कैसा है? छुपा दो, पीछे कैसा छुपा है? दो। अच्छा पीछे गिलास है, चुप रहे। देखो। तो मेरा और लक्ष्य का हो गया है पेट फुल। तो लक्ष्य ने तो बिल्कुल भी नहीं खाया, मैंने आधी रोटी खाई थी। पेट इतना फुल हो गया है बहुत ज़्यादा। तो इन्होंने खाने में ऑर्डर किया रोटी सब्जी एंड वेज पुलाव। यहाँ का खाना सच में बहुत टेस्टी था। तो मैंने देखो क्या डिसाइड कर दिया, ये लग भी जाता है। क्या हो रहा है ये? अभी ये लड्डू जो है अपनी फेंटा के लिए रो रहा था। तो अब आप देख सकते हो इस पूरी टेबल में मैंने कहाँ छिपाई होगी, गैस करो। तो देखो यहाँ मैंने इसके अंदर छिपाई है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो है लड्डू रो रहा था अपनी कोल्ड ड्रिंक के लिए, मैंने इसके अंदर छिपा दी। देखो खराब होती रही, गर्मी का मौसम है। अब लड्डू ना रोएगा ना कुछ होगा। चले आप, चलो चलो। अभी हम आ गए हैं उज्जैन जंक्शन और यहाँ से हमारी ट्रेन। हाँ बेबी दौड़ लगाओ, दौड़ लगाओ, जाओ जाओ। हाँ जाओ, चलो चलो चलो। हम लोग आ गए हैं उज्जैन जंक्शन और अभी हमारी ट्रेन में थोड़ा टाइम है। खाना वाना खा के आ गए हैं और लड्डू के लिए पैक करा लिया है। चलिए चलते हैं, वेट करते हैं अंदर थोड़ा। तो स्टेशन पे एंट्री करते ही यहाँ का हाल आप लोग देख सकते हो। गर्मी का सीज़न है बट फिर भी कितनी भीड़ भाड़ है यहाँ पे। लड्डू नो, लड्डू दीदी का दो वापस, दीदी का। क्या हुआ? क्या हुआ? नो कितना खुश हो रहा है ना? बहुत बढ़िया तरीके से है क्या?
तो अभी हमारी ट्रेन नहीं आई है, उसमें थोड़ा समय बाकी था, तो हम गेस्ट रूम में यहाँ पर वेट कर रहे थे, वेटिंग रूम में। तो यहाँ पे हमें प्यारी सी बच्ची मिली, बहुत सारे बच्चे मिले थे और लड्डू उनके साथ ऐसे फ्रेंडली हो रहा था ना, बहुत अच्छी तरह। और ये लड़की तो मुझे इतनी क्यूट लगी थी ना, बहुत ही ज़्यादा। वो लड्डू से इतना प्यार कर रही थी, मुझे ऐसा लग रहा था कि वो लक्ष्य से भी ज़्यादा लड्डू से प्यार कर रही है। बहुत ही प्यारी बच्ची थी। और लड्डू उसका फ़ोन छुड़ा छुड़ा के ना अपने पास ले रहा था, जैसे कि ये इसका फ़ोन है। जाओ पापा के पास जाओ, जल्दी बात, दौड़ के जाओ पापा के पास, जाओ जाओ जाओ। लड्डू पापा कहाँ है? लड्डू लड्डू पापा कहाँ है बेबी? पापा गई? लड्डू पापा कहाँ है? जाओ दौड़ लगाओ, दौड़ लगाओ। अरे अरे वाह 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 वाह। चलो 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 पापा गई। ये कह रहे पापा गई। ट्रेन हमारी आ चुकी है और अभी हम बैठ चुके हैं ट्रेन में। बस अभी देखो ये लड्डू को, लड्डू हेलो हेलो बोल दो, हेलो हेलो। लाइट ऑन करना, लाइट ऑन। नहीं ऊपर ऊपर। टेंडर की ड्यूटी सही है भाई। ये सब अभी चलने तो दो अभी। लड्डू हेलो हेलो। वाओ वाओ वाओ। वो कहीं भी बैठते हैं बेटा। हंस कैसे रही? बैठ जाओ बैठ जाओ। सोना नहीं है, नींद नहीं आ रही? लक्ष्य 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 के पापा, मैं इसके कपड़े नहीं लेके आई तो जब भी नाराज है। इधर देखो लड्डू, लड्डू आपकी बोतल नहीं है, हमारी बोतल है वो। तो क्या है? क्या ये बोतल? लड्डू हेलो बोलो। लड्डू इधर देखो, इधर लड्डू हे हेलो बोलो, हेलो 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 बोल दो बेबी। हेलो बोल दो, हेलो। कहाँ चाचा? लड्डू से तू पूछ लेना वैसे। हेलो कौन बोल रहा है? लड्डू बोलो हेलो। इसने मेरे को बोला कि शेर बोल रहा है, इसलिए मेरे को थोड़ा आप दोनों की आवाज। जल्दी फिनिश करो लड्डू, लड्डू जल्दी फिनिश करो। कहाँ जा रहे हो? दीदी दीदी पापा। पापा तो घर पे ही है। घर पे? वैसे ऐसे मैं तो दिल्ली थी, मैं घर पे ऐसे। हाय खिची कर दो पापा को, खिची। राम राम कर लो, राम राम। जय श्री राधे, जय श्री राधे। चलो पापा के पास, पापा के पास जाना है, पापा के पास।
पापा, आओ। भैया कहाँ है? भैया भैया कहाँ है? दादा कहाँ है? दादा दादा वो है भैया, ये पता दिमाग नहीं है। लड्डू लड्डू कहाँ जा रहे हो? लड्डू ने बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया है, बहुत ज़्यादा। सब लोग यहाँ लेटे हुए हैं और लड्डू इतना परेशान कर रहा है, बहुत परेशान कर रहा है। सो जाओ सो जाओ सो जाओ। और ये चाटने पर लगे हुए, बिस्किट खा रहे हैं, देखो। लड्डू बैंड बज गई। लड्डू ना सो रहा है ना कुछ करने दे रहा है। अब तो मैंने इसको खाना भी खिला दिया, ये रिंग मैंने निकाल दिए हैं। और अभी तो बहुत टाइम है ग्वालियर पहुंचने में, रात में पहुंचेगी 11 बजे। अगर लेट हो गई तो 12 भी बज सकते हैं। तो देखो ऊपर वाले मैंने उनको दिया था ना, तो उससे मांग रहा है ये। अरे इसको छुपाओ, बिस्किट को छुपाओ, बिस्किट को छुपाओ, उधर उधर छुपाओ। देखो इसने खा ली, मैंने इसको दे दिए, उसके बाद मैंने बच्चों को दिए, फिर भी इसको चाहिए। ऐसा लड़का है ये, बहुत शैतान। लड्डू क्या चाहिए आपको? क्या चाहिए? मम्मा देगी। क्या चाहिए? मम्मा देगी। मम्मा मम्मा देगी। क्या चाहिए? इकट्ठे करके रख रहा है। यहाँ रख दो, रख दो इकट्ठे करके, बस। भिखारी है ये लड़का। कहाँ जाना है? बैंड बजा दी, सच में लड्डू ने बैंड बजा दी मेरी। दो और ये तो दो और 4। दीदी क्या बोल रही है? दीदी क्या चाहिए? क्या चाहिए? दीदी क्या बोल रही है? दीदी दीदी कैप कहाँ है आपकी? लड्डू कैप कहाँ है? ये रन में अगर खेलोगे ना तो इतना तंग करने के बाद फाइनली हमारा लड्डू सो चुका है। अभी दिन का समय है, बट सबने अपनी अपनी सीट डाउन कर ली थी क्योंकि सबको ही रेस्ट करना था। उसके बाद थोड़ी देर बाद जब सब उठ जाएंगे तो फिर हम सब बैठ जाएंगे, बातें करेंगे। और मुझे ना ट्रेन का सफ़र बहुत अच्छा लगता है। लड्डू का भी ये फर्स्ट एक्सपीरियंस था तो उसको भी बहुत अच्छा लग रहा था। बच्चों को तो बच्चों के साथ ही अच्छा लगता है, तो अच्छा लगता है। पर्सनल जब आप घूमने जाते हो गाड़ी से, उसमें इतना एंजॉय नहीं कर पाते जितना ट्रेन की जर्नी एंजॉय करते हैं। उसमें थोड़ी बहुत प्रॉब्लम तो आती है बच्चों के साथ। तो गर्मी होने के बावजूद भी हमें कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आई। और अच्छा हुआ हमें इधर से एसी का टिकट मिल गया था, उधर से तो हम स्लीपर का ही मिल पाया था। बट बहुत अच्छे से महाकाल के दर्शन हुए, बहुत अच्छा रहा ये सफ़र। नेक्स्ट टाइम फिर हम लोग जल्दी से आएँगे। और कुछ चीज़ें मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी है, तो हो सकता है आगे इसी वीडियो में करूँ, तो ब्लॉग में एंड तक बने रहना। और यहाँ पे अब जाके मुझे सुकून मिला। ये थोड़ा घूमने के लिए जा रहे हैं। बच्चों को ना बहुत सारे लोग मिल जाते हैं तो उनका मन लग जाता है ट्रेन में। बार्गेनिंग हो रही है इसमें भी, इसमें भी बार्गेनिंग हो रही है। 25 की दे दो। ऐसे हमेशा करेंगे। जब लड्डू नहीं सोया था तो मुझे लग रहा था मैं भी सो जाऊंगी, लेकिन जैसे ही लड्डू सो गया तो मुझे नींद ही नहीं आ रही थी। और अभी भोपाल भी आने वाला है। थोड़ी थोड़ी क्लिप मैंने शूट करी हैं अपनी मेमोरी के लिए। जब लड्डू बड़ा हो जाएगा तो वो भी देखेगा कि हम लोग मम्मी पापा के संग उज्जैन गए थे। मेरी फर्स्ट ट्रिप थी, ट्रेन की जर्नी थी, वो कैसी रही। तो अभी आ गया है भोपाल। ये है भोपाल जंक्शन। तो एक्चुअली हम लोगों ने ना महाकाल की ट्रिप जब प्लान करी थी ना, अचानक से ही उनका बुलावा आया तो जल्दी जल्दी से टिकट बुक हुए और हम चले आए। तो हम लोगों ने सोचा कि हम भोपाल में भी 1-2 दिन स्टे करेंगे और वहाँ पे जितनी भी चीज़ें घूमेंगे। बट गर्मी के कारण ना हमने कैंसिल कर दिया और इनको भी ज़्यादा छुट्टी थी नहीं। हरिद्वार जाती है। मेरठ, उनको मेरठ से बैठना था, सुनो, मेरठ से छूट गई। क्या इग्नोर कर रहे हो ना?
कोई दिक्कत नहीं, मैं वॉइस ओवर कर दूंगी, वॉइस ओवर कर दूंगी कि ये मुझसे कुछ कह रहे थे बट मैंने इनकी सुनी नहीं। अब गाड़ी गई छूट, उनने सुन नहीं रहे। हेलो, कार हट जाओ, उनको आराम दो। इधर तो देखो। हाँ बोलो ना। फिर वीडियो दिखाऊंगी, इधर देखो। देख लिया। गरम चाय पैसे दे देना, आप पियो कुछ। तो अभी हम आ गए हैं विदिशा, और एक गिलास में, जैसे कि मैं चाय पीती नहीं हूँ तो मैंने कटोरी में करी, लेकिन बहुत ही घटिया चाय, और इन्होंने बोला कि चाय पी लो। ये कुछ भी पी लेंगे, समझ जाओ इनकी पसंद कितनी घटिया है, मुझे छोड़ के बस। तो हमारा सफ़र अभी भी जारी है। ज़्यादातर मैंने रियल वॉइस में जितनी भी क्लिप हैं वो शेयर करी हैं आप लोगों के साथ। लड्डू की मैंने ज़्यादा शूट करी है क्योंकि उसने हंगामा मचा के रख दिया था, और कोच में जितने भी लोग थे ना वो लड्डू को इतना प्यार कर रहे थे, बहुत ज़्यादा। आसपास के लोग बोल रहे थे ये आपका बेबी है, बहुत क्यूट है। मैंने बोला आपको पता है मैं कैसे झेल रही हूँ इसको। तो ये मस्ती मजाक तो चलता रहता है, और हम दोनों हस्बैंड वाइफ भी इतने फ्रेंडली हो जाते हैं ना सबसे ही, तो ट्रेन की जर्नी एकदम आसान हो जाती है। अरे वो फट जाएगा। नहीं फटेगा। नहीं उल्टा क्या समझ आएगा आपको उसमें? पढ़ाई कर रहा है वो, जानता है वो। लड्डू बोलो ए बी सी डी ई। अल्ले बोलो बच्चा, ऐसे करो, ऐसे करो। तो यहाँ पे लक्ष्य को आप लोग देख सकते हो, इतना खुश हो रहा था ना, उसने अपनी सीट कैसे एकदम से अच्छे से अरेंज कर ली है। तो ये कह रहा था कि मम्मा मेरी वीडियो बनाओ, सबको दिखाओ कि देखो मैं भी कितना अच्छे से काम कर लेता हूँ। और यहाँ पे लड्डू की तो भैया मैं क्या ही बोलूँ, ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगी क्योंकि मैं तंग आ चुकी हूँ। मैं लड्डू के पापा से बोल रही थी आपने ट्रेन में तो लड्डू को बिल्कुल भी नहीं देखा है, क्योंकि लड्डू इधर उधर जा रहा था, दूसरे कोच में छोटे छोटे बच्चे थे उनसे मिलना था, और इतना शैतान है कि आप क्या ही बताएं इसका। बेबी तुम बहुत बड़े हो, तुम चलो, वो बेबी है तुम बहुत बड़े हो। डर गई वो गिर गई बेचारी। चलो उसे गिरा दिया लड्डू, वो प्यार से नहीं। आपका बेबी है ये क्या पे 25 लड्डू, लड्डू चाचा कहाँ है? चल वो ले ले, दरअसल ले ले तू, वो तो मैं ले ही रहा हूँ। दे दो यार, तुम बड़े हो ना, आगे क्यों जा रहा है? दे दो उसको। हाँ यहाँ की पढ़ाई कर लो यहाँ। ऐसे पढ़े से बहुत जानता है ये ना, ये कुछ नहीं जानता, बच्चा है, हमारी सिस्टम है। चलो बाय भाई हमारा। तो अभी हम लोग आ गए हैं झांसी, और झांसी आने से पहले ही हम लोगों ने खाना ऑर्डर कर दिया था। मेरा तो बिल्कुल मन नहीं था क्योंकि मुझे ट्रेन का खाना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, तो हमने बाहर से ऑर्डर किया था। जो स्टेशन पे आते हैं ना पहले ही ऑर्डर करना पड़ता है, तो बिल्कुल भी अच्छा खाना नहीं था, सारे पैसे वेस्ट चले गए। मैंने तो बिल्कुल नहीं खाया कि क्या पता तबीयत ख़राब हो जाए, बिल्कुल भी टेस्टी नहीं था। सच में मुझे ऐसा लग रहा था ये खाना खाने के बाद कि इससे अच्छा तो मैं लाख गुना अच्छा मैं बना लेती हूँ। तो लड्डू के लिए तो मैं रेस्टोरेंट से ही खिचड़ी पैक करवा के लेके आई थी, तो बीच बीच में मैंने उसको खिला दिया था। और हम लोगों का प्लान था कि हम ग्वालियर ही खाएँगे, बट पता नहीं क्या दिमाग में आया कि ऑर्डर कर दिया और सारा मूड ऑफ हो गया।
तो ये है मेरा न्यू वाला चश्मा, कैसा लग रहा है ज़रूर बताना। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। और ईयरिंग्स वगैरह मैंने निकाल दिए थे क्योंकि लेटने में कंफर्टेबल फील नहीं होता ना, इसलिए। और बारिश भी हल्की हल्की होने लगी थी, मौसम काफ़ी अच्छा हो रहा था, तो बहुत अच्छा लग रहा था। हम पहुंच जाएंगे जल्दी ही, ट्रेन एकदम टाइम पर है। और मैं क्या बोलूं, कुछ लोग ना अपनी हरकतों से बाज नहीं आते हैं, पता नहीं क्या है यार, उनको क्या प्रॉब्लम है हमसे, हमारे घूमने फिरने से, पता नहीं क्या ही प्रॉब्लम है, मेरी समझ में नहीं आती। अपने पे छोड़ के वो हम पे ध्यान ज़्यादा देते हैं। मेरी समझ में ये नहीं आता आजकल लोग अपनी लाइफ से ज़्यादा दूसरों पे ध्यान क्यों देते हैं। दूसरा क्या कर रहा है, कहाँ जा रहा है, कहाँ आ रहा है, अपनी लाइफ एंजॉय करो यार। इस जलन में और इन चीज़ों में क्या रखा है, भगवान का भजन करो और क्या ही रखा है जीवन में। पर नहीं, लोगों को तो यही करना है क्योंकि उनको तो यही अच्छा लगता है। बट ठीक है, जो है जैसा है। ज़्यादा कुछ मैं नहीं बोलूँगी क्योंकि अब मैंने ये सारी छोड़ दी हैं चीज़ें, मैं टेंशन लेना, ये सारी चीज़ें करना। जिसको जो अच्छा लग रहा है करे, हमारा कोई क्या ही कर लेगा, मेरी समझ में ये नहीं आता। मेरे पति को अच्छा लगता है, हमें अच्छा लगता है, वो घुमा रहे हैं, फिर आ रहे हैं, हमारी हर विश पूरी कर रहे हैं, और क्या ही चाहिए ज़िंदगी में। बट नहीं, लोगों को ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता देख कर। लो भाई, चप्पलों को रखो। लो दे दो उनकी बोतल, दे दो ना। नहीं, क्यों? दे दो। तो फाइनली हम पहुंच गए हैं ग्वालियर। अभी करेंगे ऑटो और पहुंचेंगे डायरेक्ट घर। खाना हम लोगों को खाना नहीं है, पेट फुल है। लड्डू के लिए केले ले लिए हमने, घर पे जाके उसको केले खिला दूंगी। वैसे रात में मैं कम खिलाती हूँ, या फिर दलिया बना दूंगी। तो बस ऐसा रहा हमारा सफ़र। बहुत अच्छे से महाकाल के दर्शन हुए। एक्चुअली मैं अभी कुछ महीनों पहले भी महाकाल गई थी, उसके ब्लॉग भी मैंने अभी आप लोगों के साथ शेयर नहीं करे। उस टाइम पे मैं बहुत जगह घूमी थी, जहाँ भी उज्जैन के आसपास जितने भी मंदिर है, वो वाले ब्लॉग मैं जल्दी ही शेयर करूँगी। यार टाइम नहीं मिल पाता, इसलिए ब्लॉग लेट हो जाते हैं। और फिर मेरा ये है कि नहीं यार, डेली ब्लॉगिंग करना मेरे लिए पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, और कुछ रीज़न भी है, तो इसलिए मैं अभी डेली ब्लॉगिंग भी नहीं कर रही हूँ। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलना। बहुत सारे लोगों को मेरे घूमने से प्रॉब्लम है, तो उनका मैं कुछ नहीं कर सकती। एक लाइफ है भैया, मैं तो अच्छे से एंजॉय करूँगी। जब तक खुद के हाथ पैर चल रहे हैं तब तक कर लो। बच्चों का किसी को कोई भरोसा नहीं है, क्योंकि पति की कमाई से घूमने की अलग बात होती है, बच्चों पर डिपेंड रहना अलग बात होती है। तो जब तक और हाँ, ये भी बोलना चाहूँगी, घूमना ज़रूरी नहीं है, जितनी रजाई हो उतने ही पैर फैलाने चाहिए। और मेरा मन है कि जितने भी मंदिर हैं आसपास, मैं सारे मंदिर विजिट करूं। और देखो, भगवान मुझे बुलाएंगे तो जल्दी जल्दी मैं विजिट करूंगी, आप लोगों के साथ शेयर भी करूंगी। और कुछ लोगों का मैं कुछ नहीं कर सकती। पहले मैं बहुत टेंशन लेती थी, लेकिन पतिदेव समझाते हैं तो अब मैंने टेंशन लेना भी छोड़ दिया। लड्डू इतना थक गया, आप लोग देख सकते हो। ये नेक्स्ट डे मॉर्निंग की क्लिप है, सो रहा है अभी, उसके बाद लग जाएंगे काम पर। और यहाँ पर गौ माता आ गई हैं, तो सुबह सुबह हमें दर्शन भी हो गए हैं। तो चलिए वीडियो का करते हैं एंड। कमेंट बॉक्स में जय श्री महाकाल जरूर लिख देना। और अगर आपको कोई भी उज्जैन से रिलेटेड, महाकाल से रिलेटेड कुछ पूछना है तो मुझे पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स में। बाय बाय, लव यू, टेक केयर।